Hello children, now it's the time to discuss the chapter line by line. The background has already explained to you that the incident of getting third level has already completed, it has already accomplished. Third level mil chuka tha Charlie ko aur wahan wo kuch samay tak raha bhi tha aur wahan se due to some reasons he has to escape, wahan se wo bhag bhi aaya. Lekin aane ke baad fir use third level जाने को नहीं मिला क्योंकि हम सब जानते हैं कि वी कैन नॉट सी द सेम ड्रीम्स अगेन एंड अगेन. ड्रीम्स जो होते हैं वो आप एक जैसे ड्रीम हर दिन नहीं देख सकते, इट इज़ नॉट पॉसिबल. सो लाइक दैट वी ऑल नो दैट थर्ड लेवल इज़ जस्ट एन इमेजिनेशन. सो इट इज़ नॉट पॉसिबल फॉर चार्ली टू अगेन रिविजिट गेल्सबर्ग. लेकिन फिर भी वो ही इज़ वेरी कॉन्फिडेंट, ही इज़ क्लेमिंग दैट ही हैज़ गॉट थर्ड लेवल एंड इफ एनीबडी गिव सम एफर्ट or people get some support to him, he may get the way to third level. That is a world that is full of peace and tranquility. So the incident already happened, so from the beginning you will get that something clumsy happened to Charlie and he is claiming something. Okay, so the same thing you will get here, that is talking about the third level. See, the precedence of the New York Central and the New York New Haven and Hartford Railroads will swear on a stack of timetables that there are only two mills, two level. These are the name of the railway stations. They are claiming very clearly that there are two level exist, there is no third level exist. Okay, but I say there are three. Lekin Charlie ka manna tha ki teen level hai kyunki usne third level dekha hai, because I have been on the third level of the Grand Central Station. Yes, I have taken the obvious step. उसने एक obvious step भी लिया है. You know what is the meaning of obvious step? Up step that need to be taken, that is required. क्योंकि सभी उसे पागल कह रहे थे, सब उसका मजाक उड़ा रहे थे. तो उसने एक obvious step लिया है कि वो एक psychiatric को visit करेगा. So it is talk about that I talk to a psychiatric friend of mine. Among others, I told him about the third level at Grand Central and he said it was a waking dream wish fulfillment. This waking dream wish fulfillment has already mentioned in the previous videos, explained also. कि जब आप जीते जागते सपने देखते हो तब आपको जो फीलिंग होती है इसके बारे में यहाँ कहा गया है. He said I was unhappy. मतलब जो सैम है उसका जो साइकियाट्रिक फ्रेंड है उसे कहा करता था कि तुम बहुत ज़्यादा नाखुश रहते हो, हमेशा अनहैप्पी रहते हो, टेंशन में रहते हो, स्ट्रेस में रहते हो. दैट मेड माई वाइफ काइंड ऑफ मैड. बट ही एक्सप्लेन दैट ही मीन्ड द मॉडर्न वर्ल्ड इज़ फुल ऑफ इनसिक्योरिटी, फियर, वरी एंड ऑल द रेस्ट ऑफ इट, एंड आई जस्ट वॉन्ट टू एस्केप. वेल, हु डजंट? मतलब चार्ली ये जोर दे के बोल रहा है कि कौन एस्केप करना नहीं चाहता. वी ऑल आर एस्केपिस्ट. जब भी कोई परेशानी दिखी तो वहाँ से हम भागते हैं, तो कौन भागना नहीं चाहता. तो जब चार्ली की क्रिटिसिज्म की जा रही थी, सैम ने क्रिटिसिज्म कर रहा था, तो उसकी वाइफ को अच्छा नहीं लग रहा था. इज़ बिकमिंग अ बिट वियर्ड. उसको गुस्सा आ गया था. लेकिन उसके डॉक्टर ने फिर उसको एक्सप्लेन किया कि जो मॉडर्न वर्ल्ड है इसमें आपको इनसिक्योरिटी मिलेगा, फियर मिलेगा, वरी टेंशन ये सब मिलेगा, और जो चार्ली है इन सब से भागना चाहता है. लेकिन चार्ली ये भी कहता है कि कौन भागना नहीं चाहता, सभी तो भागना चाहते. एवरीबडी आई नो वांट्स टू एस्केप, बट दे डोंट वैंडर डाउन टू इनटू एनी थर्ड लेवल एट ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन. और बहुत कॉन्फिडेंटली बोल रहा है चार्ली कि आई एम वेरी कॉन्फिडेंट, सभी भागना तो चाहते, लेकिन मेरी तरह किसी को ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन का थर्ड लेवल नहीं मिला. ओके, वैंडर, यू नो वैंडर मीन्स वॉक और रोम, इसको वैंडर कहते हैं. So Charlie begins to believe in the possibility that he has been experiencing all this to escape the harsh realities of modern world. His friends agreed it as well. Even everybody is starting to tell him that this is just his waking dream, wish fulfillment. It is just an hallucination, you can say. The friend of Charlie, that is Sam, he was experienced, he explained that it was a waking dream wish fulfillment, or in other words, an hallucination. According to the psychiatrist, Charlie was unhappy
and due to that he wants to escape. So this is the explanation of the first crimes of children. Now let's continue. But that's the reason, he said, and my friends all agreed. Everything points to it, they claimed. My stamp collecting, for example, that's a temporary refuge from reality. Well, maybe, but my grandfather didn't need any refuge from reality. Things were pretty nice and peaceful in his day, from all I heard. And he started my collection. तो इससे हमें पता चलता कि grandfather ने उसके अंदर ये सब चीज़ें इंजेक्ट की हैं, क्योंकि उसके grandfather हमेशा उसे गेल्सबर्ग की कहानी सुनाया करते थे, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको पिछले वीडियो में एक्सप्लेन कर दिया है कि उसके सारे फ्रेंड एक्सेप्ट करते हैं कि चार्ली बावला हो चुका है, मैड हो चुका है, वो सही से कुछ सोच नहीं पा रहा है. तो इसके साथ वो ये भी बोल रहा है कि जब मुझे इतना टेंशन होता है, आई गिव टाइम टू स्टैम्प कलेक्शन. स्टैम्प कलेक्टिंग फॉर एग्जांपल इट्स अ टेम्पररी रिफ्यूज फ्रॉम रियलिटी. तो जब वो स्टैम्प कलेक्ट करता है, उसमें खो जाता है स्टैम्प कलेक्शन में, यही जो आदत है उसके ग्रैंडफादर ने उसे दिलाई थी, तो उसको जब वो करता है तो उसे थोड़ा देर के लिए शांति मिल जाता है, जो कि वो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेडली डिज़ायर करता है. वो इज एक्सपेक्टिंग टू मच पीस एंड कामनेस इन हिज लाइफ. तो इसी वजह से वो हमेशा उसमें भागना चाहता है. और स्टैम्प कलेक्शन इज अनदर वे, इससे क्वेश्चन आता है बच्चों, इट इज आस्क्ड इन द बोर्ड दैट वाई स्टैम्प कलेक्शन गिव्स अ टेम्पररी रिफ्यूज ऑफ चार्ली फ्रॉम रियलिटी. बिकॉज स्टैम्प कलेक्शन एंड द आइडिया ऑफ स्टैम्प कलेक्शन ही हैज़ गेन्ड हिज गैदर्ड फ्रॉम हिज ग्रैंडफादर, एंड हिज ग्रैंडफादर is very much obsessed of 1894 Galesburg, because according to him 1894 Galesburg is a place full of peace and contentment. There is no fights, no arguments. इंसान वहाँ बहुत खुश से रहते हैं, और वहाँ अगर कोई रहा Galesburg के 1894 में, तो उसको कभी लाइफ में कोई प्रॉब्लम होगी ही नहीं. और चार्ली भी यही चाहता है कि उसके लाइफ में कोई प्रॉब्लम्स, कोई इनसिक्योरिटी, कुछ फियर ना आए. तो इसीलिए वो ग्रैंडफादर को ब्लाइंडली फॉलो करता है. उसके ग्रैंडफादर ने जैसे स्टैम्प कलेक्शन की आदत उस पर डाली थी, उसको भी वो फॉलो कर रहा है. ठीक है. सो इट्स अ नाइस कलेक्शन टू, ब्लॉक्स ऑफ फोर प्रैक्टिकली एवरी US इशू, फर्स्ट डे कवर्स एंड सो ऑन. प्रेसिडेंट रूज़वेल्ट कलेक्टेड स्टैम्प्स टू, यू नो. तो चार्ली यहाँ पर थोड़ा अपने आप को जस्टिफाई कर रहा है कि स्टैम्प कलेक्शन कोई बुरी चीज़ नहीं है, क्योंकि प्रेसिडेंट रूज़वेल्ट जो है, अमेरिका के जो प्रेसिडेंट है रूज़वेल्ट, वो भी स्टैम्प कलेक्शन किया करते हैं. एंड इट इज़ क्वाइट नॉर्मल, देयर इज़ नो प्रॉब्लम इन कलेक्टिंग स्टैम्प्स. सो द डिस्क्रिप्शन ऑफ कलेक्टिंग स्टैम्प इज मेंशन हियर, कि एक बहुत अच्छा कलेक्शन होता है जिसमें चार ब्लॉक्स होते हैं, जिसमें जो US के जो इश्यूज होते हैं, जो मैटर्स होते हैं, जो इंसिडेंट्स होते हैं, उसके ऊपर बेस करके उसके पोस्टर्स लगे रहते हैं. सो स्टैम्प इज गिविंग अ लॉट ऑफ आइडियाज़, नॉलेज, एंड ऑल्सो इट हेल्प चार्ली टू एस्केप फ्रॉम द टेंशन, फ्रॉम द स्ट्रेस दैट ही इज एक्सपीरियंसिंग इन द मॉडर्न वर्ल्ड. एनी वे, हियर्स वॉट हैपन्ड एट ग्रैंड सेंट्रल. अब वो स्टोरी बताता है कि क्या हुआ था ग्रैंड सेंट्रल में. One night last summer, I worked late at the office. I was in a hurry to get uptown to my apartment, so I decided to take the subway from Grand Central because it's faster than the bus. तो एक दिन क्या हुआ, वो लेट हो चुका था अपने ऑफिस में, बहुत लेट तक काम किया था, उसे घर जाना था, तो वो बहुत जल्दी में घर जाना चाहता था. इसीलिए उसने क्या किया कि अगर मैं बस में जाऊँ तो इट विल टेक मोर टाइम, लॉन्गर टाइम. सो ही डिसाइडेड टू गो नॉट बाय बस बट बाय यूजिंग द सबवे ऑफ ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन. नाउ व्हाट ही एक्सपीरियंस इज बीन एक्सप्लेन्ड हियर. नाउ आई डोंट नो व्हाई दिस शुड हैपन टू मी. अब मुझे नहीं पता मेरे साथ ऐसा क्यों होता है. Why it happened to me? I'm just an ordinary guy named Charlie. अपना introduction दे रहे हैं यहाँ पर, देखो बच्चों, is giving his introduction that I'm just an ordinary guy named Charlie, 31 years old, and I was wearing a tan gabardine suit. Tan gabardine suit, देखो उसका picture भी यहाँ पर draw किया हुआ है. What is a tan gabardine suit? It's a smooth, durable, twill woven
worsted or cotton cloth. Okay, it's called a tan gabardine. I will give you the explanation in the notes, children. You can note it down. But the picture of tan gabardine has already been given in a bold black color that's worn by Charlie. तो वो क्या पहना हुआ था? टैन गैबर्डिन सूट पहन के वो ऑफिस जाता है. उसका उम्र भी बताया गया है 31 ईयर्स ओल्ड. ठीक है, तो फैंसी बैंड भी पहनना उसे पसंद है. स्ट्रॉ हैट जो कि उस मॉडर्न टाइम का ड्रेस है, उस समय को सिंबलाइज करते हैं. आई पास्ड अ डजन मैन हु लुक जस्ट लाइक मी. और वहाँ जो रास्ते में वो जाते हैं उसके जैसे ही ड्रेस हज़ारों लोग पहनते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग पहनते हैं. एंड आई वॉजन ट्राइंग टू एस्केप फ्रॉम एनी थिंग. और मैं इस सारे चीज़ें से एस्केप नहीं करना चाहता, मतलब वो डिनाई नहीं करना चाहता कि वो कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पहन लेता है या कुछ हद से अलग पहन लेता है. ऐसा कुछ नहीं है, नथिंग लाइक दैट. वट एवर ही वर्न एक्चुअली इज बेस्ड ऑन द करेंट सिचुएशन, द करेंट सिनेरियो, द करेंट पीपल, वट दे यूज टू वेयर. देयर इज नथिंग न्यू. आई जस्ट वॉन्टेड टू गो होम टू लुइसा माई वाइफ. उस दिन उसका फोकस किस में था? लुइसा के पास जाना था, उसे अपने घर जाना था. आई टर्न इन टू ग्रैंड सेंट्रल फ्रॉम वैंडरविल एवेन्यू एंड वेन डाउन द स्टेप्स टू द फर्स्ट लेवल वेर यू टेक ट्रेन्स लाइक द 20th सेंचुरी के मॉडर्न ट्रेन्स आपको वहाँ मिलेंगे फर्स्ट लेवल पे. देन आई वर्क डाउन अनदर फ्लाइट टू द सेकेंड लेवल वेर द सब अर्बन ट्रेन्स लीव फ्रॉम, डक्ड इन टू एन आर्क डोरवे हेडिंग फॉर द सबवे एंड गॉट लॉस्ट. बोला कि फर्स्ट लेवल के बाद जब मैं सेकेंड लेवल पे गया जहाँ से सब अर्बन ट्रेन्स जाते हैं, वहाँ मुझे एक अलग सा आर्क डोरवे मिला. आई हैव फाउंड आर्क स्ट्रक्चर डोरवे विच इज़ वेरी न्यू. उसे पता नहीं था, उसने कभी वो आर्क डोरवे देखा नहीं था क्योंकि इससे पहले बहुत बार वो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन आ चुका था लेकिन उसे कभी आर्क डोरवे नहीं मिला था. तो इसलिए उसने उसके अंदर डक्ट किया. डक मतलब गोज इन टू, जब किसी के अंदर घुस जाते हैं इंसान. तो ही डक्ट इन टू दैट आर्क डोरवे एंड आफ्टर दैट ही गॉट लॉस्ट. उसे कुछ अलग अलग चीज़ें दिखाई दिया, वो अपने आप को महसूस करने लगा कि मैं खो चुका हूँ. आई एम नॉट इन नॉर्मल, दैट्स ईजी टू डू, आई हैव बीन इन एंड आउट ऑफ ग्रैंड सेंट्रल 100 times. देखो यहीं पर एक्सप्लेन किया जा रहा है दैट ही हैज़ विजिटेड ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन 100 times, मेनी अ टाइम्स, एंड इट इज़ वेरी नॉर्मल. ओके, बट आई एम ऑलवेज बम्पिंग इन टू न्यू डोरवेज एंड स्टेयर्स एंड कॉरिडोर्स. बट वेन एवर ही हैज़ विजिटेड ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन, अनलाइक द अदर पीपल, ही फाउंड न्यू डोरवेज, स्टेयर्स एंड कॉरिडोर्स. नाउ वी ऑल नो चिल्ड्रेन दैट इट इज़ जस्ट रिफ्लेक्शन ऑफ हिज सबकॉन्सियस एंड हिज इमेजिनेशन. वो इमेजिन करता है, सबकॉन्सियस का उसका इफेक्ट है. वो इतना ज़्यादा इमेजिनेशन लाइफ में जीता है कि वो उसको महसूस करता है. लेकिन यहाँ पर पिन पॉइंट ये है कि जब नॉर्मल वो कहीं पे रहता है तब उसे ये सब फील नहीं होता है. ज़्यादातर ये फील उसे वहाँ होता है जहाँ पर ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है. इसीलिए क्योंकि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन ही एक कम्युनिकेशन मोड है जहाँ से लोग एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं. तो हो सकता है इट मे बी कि ग्रैंड सेंट्रल में जब वो जाता है तो उसको मन में वो फीलिंग होती है कि शायद उसे रास्ता मिल जाए 1894 गेल्सबर्ग जाने का. इसीलिए ज़्यादा देर तक वो या ज़्यादा दिन तक वो ग्रैंड सेंट्रल में जब भी वो जाता है उसे वो रास्ता मिल जाता है, कुछ अलग अलग रास्ते मिल जाते हैं. वॉट आई गॉट इन टू अ टनल अबाउट अ माइल लॉन्ग एंड केम आउट इन द लॉबी ऑफ द रूजवेल्ट होटल, जो मैंने अभी पहले आपको एक्सप्लेन किया. एक बार ऐसा हुआ था, वंस इट हैपन्ड टू चार्ली ऑलरेडी, दैट वाइल गोइंग टू द सेकेंड लेवल इन द ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन ही फाउंड अ टनल एंड दैट टनल लीड्स हिम टू रूजवेल्ट होटल विच इज़ आउटसाइड द ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन, वेरी फार फ्रॉम ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन. Another time I came up in an office building on 46th Street, 3 blocks away. So from here also you will get one question. A question had been asked that mentioned the two incident that proves that Charlie has found different roads and doorways at Grand Central Station. So you have to mention, you have to underline or you can highlight these points, children. It's very important for your board exams. Another question starts here.
that to whom or to what does the Grand Central Station compared by Charlie. So here you will get the explanation that sometime I think Grand Central is growing like a tree. He has compared Grand Central Station with a tree. ट्री जैसे क्या होते हैं, न्यू ब्रांचेस होती हैं, हाँ, तो उसकी शाखाएँ बढ़ती हैं, वैसे ही ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन इज जस्ट ग्रोइंग लाइक अ ट्री पुशिंग आउट न्यू कॉरिडोर्स एंड स्टेयर केसेस लाइक रूट्स. सो द पिक्चर इज ऑल्सो गिवन सी लाइक अ ट्री हु एक्सटेंड्स हिज रूट्स एंड ब्रांचेस. ही इज फीलिंग द सेम कंडीशन ऑफ ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन. इट इज ऑल्सो making new corridors, creating new corridors and staircases like the branches and the roots of the tree. There's probably a long tunnel that nobody knows about feeling its way under the city right now, on its way to Times Square and maybe another to Central Park. वो बोला हो सकता है कि मुझे कोई ऐसा tunnel मिल जाए जो कि मुझे Times Square लेके चले जाएँ. These are the name of the places. Times Square लेके चले जाएँ या Central Park लेके चले जाएँ. And maybe because for so many people through the years Grand Central has been an exit, a way of escape. तो उसको ऐसा लगता है कि Grand Central Station में क्योंकि इतने नए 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 corridors मिलते हैं तो हो सकता है कि किसी और इंसान को भी ऐसा रास्ता मिल गया होगा. He may be, those people may have found new corridors, new doors, new arc doorways that give them a temporary refuge from reality. शायद वो भी यहाँ इस भाग इस दुनिया से, इस टेंशन भरी दुनिया से निकल चुके हैं, भाग चुके हैं और उसे कुछ और रास्ता मिल चुका होगा, अच्छा रास्ता जो जो जिसके लिए चार्ली डेस्परेट है उसको पाने के लिए. सो दिस इज़ वॉट इज़ एक्सप्लेन कि हो सकता है बिकॉज फ्रॉम सो मैनी पीपल थ्रू द ईयर्स ग्रैंड सेंट्रल हैज़ बीन एन एग्जिट, एक एग्जिट का काम करता है, a way of escape. Maybe that's how the tunnel I got into. ऐसा हो सकता है कि मेरे जैसे मैंने जैसे टनल देखा, कुछ लकी इंसानों को ऐसे टनल पहले भी मिला होगा और उसमें पास करते हुए शायद उन्हें कोई नया रास्ता मिल गया होगा. But I never told my psychiatric friend about that idea. लेकिन ये थोड़ा jealous था, ये अपने psychiatric friend को रास्ता नहीं बोलना चाहता था कि कौन से रास्ते में उसे टनल मिलता है या कुछ. इसका description उसने नहीं दिया अपने दोस्त को. So the corridor I was in began angling left and slanting downward and I thought that was wrong. तो जब उस वो कॉरिडोर में के अंदर गया, थर्ड लेवल के उस कॉरिडोर में जो कि इमेजिनरी था हम सब जानते हैं, लेकिन उसको वो कॉरिडोर दिख रहा है जो नया कॉरिडोर है. वो बहुत सारे रास्तों में कभी लेफ्ट में जा रही थी, कभी वो स्लैंटिंग एक एंगल बना के डाउनवर्ड की तरफ जा रही थी. तो इट मेकिंग डिफरेंट डिफरेंट वे. और मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं गलत रास्ते पे आ गया हूँ या मैं कुछ गलत कर रहा हूँ. बट आई केप्ट ऑन वॉकिंग. लेकिन उसका क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा था चार्ली में, इसीलिए वो पैदल चलता गया, उसको ढूंढता गया. ऑल आई कुड हियर वॉज द एम्प्टी साउंड ऑफ माई ओन फुट स्टेप्स एंड आई डिडेंट पास अ सोल. तो उसने देखा कि जब मैं चल रहा था तब मुझे बस मेरी ही फुट स्टेप्स की साउंड आ रही थी, मेरे चलने की आवाज़ ही आ रही थी और एक भी इंसान वहाँ नहीं था. दैट्स अ कम्प्लीट यू कैन से एम्प्टी, नो पर्सन इज स्टेइंग देयर और मूविंग देयर. बस मैं ही उस रास्ते में जा रहा था और मुझे अपने फुट स्टेप्स की साउंड भी सुनाई दे रही थी. देन आई हर्ड दैट सॉर्ट ऑफ हॉलो रोर अहेड. हॉलो रोर मीन्स एक दबा हुआ साउंड बोल सकते हो, जो कि मिलता है जब आप किसी क्राउडेड प्लेस के नज़दीक आ जाते हो, तो वैसे साउंड उसको मिलने लगा. ठीक है, तब मतलब ये इंडिकेशन है कि वो टनल से बाहर निकल रहा है. सो आई वेंट डाउन टू अ शॉर्ट फ्लाइट ऑफ स्टेयर्स एंड केम आउट ऑफ ऑन द थर्ड लेवल एट द ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन. जब वो टनल से निकला उसे ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन मिल गया. फॉर जस्ट अ मोमेंट आई थॉट आई वॉज बैक ऑन द सेकेंड लेवल बट आई सॉ द रूम वॉज स्मॉलर. There were fewer ticket windows and train gates and the information booth in the center was wood and old looking. So what is the difference between second level and third level? It may be asked in your board exam. What strange thing he has found in the third level that is not similar to the second level of Grand Central Station? तो सब पहले ऐसा लगा था
चार्ली को, पहले उसको ऐसा लगा कि वो सेकेंड लेवल पे आ चुका है, ठीक है, लेकिन फिर उसने ऑब्ज़र्व किया कि जो रूम है वहाँ के छोटे छोटे स्मॉलर रूम हैं, टिकट विंडोज़ भी कम हैं, ठीक है, जो बूथ है, इंफॉर्मेशन बूथ मीन्स इंक्वायरी बोल सकते हो, यू कैन टेक इट लाइक एन इंक्वायरी बूथ और हैप्पी टू हेल्प बूथ, वो भी वुड का बना हुआ था, पुराना लुकिंग था, तो ऐसा तो नए मॉडर्न लाइफ में ऐसा देखने को नहीं मिलता है, ऐसा लग रहा है कि बहुत पुराना टाइम का है कुछ। एंड द मैन इन द बूथ वोर अ ग्रीन आई शेड एंड लॉन्ग ब्लैक स्लीव प्रोटेक्टर्स, तो ग्रीन आई शेड, लॉन्ग ब्लैक स्लीव प्रोटेक्टर, ये सब पुराने समय के लोग ही पहनते हैं, इट्स नॉट कनेक्टेड टू एनीथिंग कनेक्टेड टू मॉडर्न। द लाइट्स वेयर डिम एंड शॉर्ट ऑफ फ्लिकरिंग, फ्लिकरिंग का मतलब क्या होता है, ब्लिंकिंग, ओके, जो ब्लिंक करता रहता है इसको फ्लिकरिंग कहते हैं, तो जो था फ्लिकरिंग कर रहा था, लाइट्स बहुत डिम था, मतलब इट्स वेरी फेड, ज़्यादा ब्राइटनेस नहीं था, जो कि आजकल के ज़माने में जो लाइट्स होती हैं बहुत ब्राइट होती हैं। देन आई सॉ व्हाई, फिर मैंने देखा क्यों, दे आर ओपन फ्लेम गैस लाइट्स, सो यू मस्ट हैव सीन ओपन फ्लेम गैस लाइट्स चिल्ड्रेन, आई विल सेंड यू द पिक्चर्स ऑफ एन ओपन फ्लेम गैस लाइट्स, दैट इज़ ऑल्सो एन इंडिकेशन ऑफ ओल्ड टाइम्स, इन ओल्ड टाइम्स, ड्यूरिंग ओल्ड टाइम्स लोग जो होते थे ओपन फ्लेम गैस लाइट्स का इस्तेमाल करते थे, मतलब गैस का बना हुआ फ्लेम होता था, राउंड शेप बॉल के जैसे, उसमें आग जलाया जाता था और उसमें पम्प करते करते उसको जलाया जाता था, उसको ग्लो किया जाता था, तो दीज आर द थिंग्स दैट यू विल फाइंड इन द ओल्डन टाइम्स, यू विल नॉट गेट इट इन द मॉडर्न टाइम्स, ओके, सो दीज आर द थिंग्स दैट गिव्स हिम एन आइडिया दैट समथिंग फिशी इज गोइंग ऑन, समथिंग विच इज़ नॉट नॉर्मल। देर वेयर ब्रास स्पिटन्स ऑन द फ्लोर, स्पिटन्स यू नो जिसपे लोग थूकते हैं, एंड द स्पिटन्स आर मेड अप ऑफ ब्रास, अ मेटल ऑफ द अर्दन, यू कैन से अ मेटल और अर्दन वेयर पॉट टिपिकली हैविंग अ फनल शेप टॉप यूज फॉर स्पिटिंग इन टू, ओके, सो दिस इज द मीनिंग ऑफ ब्रास स्पिटन, देर वेयर ब्रास स्पिटन्स ऑन द फ्लोर एंड अक्रॉस द स्टेशन A glint of light caught my eye, and a man was pulling a gold watch from his waist pocket. Waist, you all know, a garment worn on the upper part of the body. It is called waist. Okay, upper part of the body में जो हम लोग पहनते हैं उसको waist कहते हैं. Okay, he stopped, opened the cover, glanced at his watch. उसने अपना watch निकाला जो भी पुराने समय का था, and frowned. Frowned means showing a very you can say unpleasurable look. Okay, so Charlie could see brass buttons everywhere when suddenly a glimpse of light caught his eye and he saw a man pulling his gold watch from the vest. He was dressed in an old fashioned style. His dress was also symbolizing old fashioned. Suddenly he noticed that everyone was dressed like the 19th century. It was basically the time before deadly wars, मतलब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के पहले का टाइम था, सो मेनी बियर्ड्स एंड फैंसी मुस्टैचेस ऑल अराउंड यू विल फाइंड दैट वॉज नेवर सीन बिफोर, ओके, सो ही स्नैप्ड ओपन द कवर, ग्लांस्ड एट द वॉच एंड फाउंड ही वेयर अ डर्बी हैट, अ ब्लैक फोर बटन सूट विथ टीनी लैपल्स एंड हैड अ बिग ब्लैक हैंडल बार मुस्टैच, दीज ऑल आर द ओल्ड स्टाइल ड्रेसेस. Then I looked around and saw that everyone in the station was dressed like 1819 something. I never saw so many beards, sideburns and fancy mustaches. A woman walked in the train gate. She wore a dress with leg of mutton sleeves. Leg of mutton sleeves, it's a garment, an old type of garment worn by the woman. I will send you the pictures of this, okay, one by one. You will get in the notes of fancy mustaches, sideburns, okay, and also the mutton sleeve that is talking about. It's all connected to the old fashioned dress, okay. Back of her, out of the tracks, I caught a glimpse of a locomotive. Locomotive engine ko locomotive kehte hain bachcho, okay, you all know, heard about this.
a very small carrier and Ebbs locomotive with a funnel shaped stack and then I knew. मुझे ऐसा अजीब लगने लगा क्योंकि ऐसा जो पुराने समय का जो इंजन है जिसमें कोल डाल के वो उसको चलाया जाता है, तो मुझे तब समझ में आया कि ये बहुत पुराने समय में मैं आ चुका हूँ. ठीक है. टू मेक श्योर आई वॉक्ड ओवर टू अ न्यूज़ बॉय एंड ग्लांस्ड ओवर द स्टैक ऑफ पेपर्स एट हिज फीट. इट वॉज द वर्ल्ड एंड द वर्ल्ड हैजंट बीन पब्लिश्ड फॉर ईयर्स. द लीड स्टोरी सेड समथिंग अबाउट प्रेसिडेंट क्लीवलैंड. I have found that front page since in the public library files and it was printed June 11, 1894. तो श्योर होने के लिए कि वो पुराने समय में आ चुका है, वो इधर उधर घूमने लगा और उसे एक न्यूज़ बॉय मिला जो कि एक न्यूज़पेपर को हाथ में लिए हुए था. उस न्यूज़पेपर का नाम था द वर्ल्ड और द वर्ल्ड जो न्यूज़पेपर है वो बहुत पहले पब्लिश हो चुका था. ठीक है, वह बंद हो चुका था. मॉडर्न टाइम में द वर्ल्ड मिलता नहीं है. सी, यू कैन सी द पिक्चर ऑफ द वर्ल्ड न्यूज़पेपर. तो उस न्यूज़पेपर में डेट लिखा था June 11, 1894, जो कि वो श्योर हो गया कि वो अब 1894 में आ चुका है. आई टर्न टूवर्ड्स द टिकट विंडोज नॉकिंग दैट हियर ऑन द थर्ड लेवल एट ग्रैंड सेंट्रल आई कुड बाय टिकट्स एंड वुड टेक लुइसा एंड मी एनी वेयर इन द यूनाइटेड स्टेट्स वी वॉन्टेड टू गो in the year 1894 and I wanted two tickets to Galesburg, Illinois. और वो बहुत खुश हो गया इसके बाद. He started to feel very happy कि उसे Grand Central Station का third level मिल गया. अब वो पुराने समय में आ चुका है 1894 में. तो 1894 में वो कहाँ जा सकता है? Galesburg जा सकता है, जो अपने दादाजी से वो सुना है. तो वो बहुत खुश हो गया. वो टिकट काउंटर पर जाने लगा और वहाँ जाके वो चाहता था कि दो टिकट्स वो खरीदे लुइसा के लिए और अपने लिए, ताकि वो लोग वहाँ जाके परमानेंटली सेटल हो जाए और जो मॉडर्न वर्ल्ड के जितने भी स्ट्रेस हैं, एनजाइटी हैं, प्रॉब्लम्स हैं, वहाँ से वो भाग जाएं. हैव यू एवन बीन देयर? इट्स अ वंडरफुल टाउन स्टिल. अब वो गेल्सबर्ग इलिनॉइस के बारे में डिस्क्राइब कर रहे हैं चार्ली. वो बता रहे हैं कि आपने कभी सुना है या कभी आप गए हैं तो सुन लीजिए कैसे रहता है गेल्सबर्ग. इट वॉज़ अ वंडरफुल टाउन स्टिल with big old frame houses. आपको बड़े बड़े फ्रेम के हाउस मिलेंगे, घर मिलेंगे, huge lawns मिलेंगे, tremendous trees मिलेंगे, बहुत अच्छे अच्छे पेड़ मिलेंगे आपको, मतलब बड़े बड़े पेड़. tremendous trees here it is talking about big trees, is talking about the big trees whose branches meet overhead and roof the streets. मतलब यहाँ के पेड़ इतने घने हैं, इतने लंबे हैं, ये पूरे रास्ते को ढक देती हैं, कवर अप कर देते हैं. इट यूज़ टू कवर द होल रोड. सो इट इज़ सो मच नेचुरल, द प्लेस इज़ सो मच नेचुरल एंड पीसफुल दैट यू विल फाइंड दैट द नेचर हैज़ गिवन और बेस्टोड अ ब्लेसिंग इन गेल्सबर्ग हुज ब्रांचेस मीट ओवरहेड एंड रूफ द स्ट्रीट्स एंड इन 1894 समर इवनिंग्स आर twice as long and people sat out in their lawns, the men smoking cigars and talking quietly, the women waving palm leaf fans with the fire flies all around in a peaceful world. तो 1894 के जो समर इवनिंग्स हैं वो सबसे सुंदर होते हैं. वहाँ पर लोग लॉन्स में बैठते हैं या फील्ड में बैठ जाते हैं, वहाँ सिगार स्मोक करते हैं और शांति से बातें करते हैं. कोई किसी को डिस्टर्ब नहीं करता है. जो वुमेन होते हैं, घर की जो वुमेन होते हैं, वो पाम लीफ फैंस का इस्तेमाल करते हैं, अपने आप को फैंस का इस्तेमाल करके अपने आप को वेव करते हैं. दे फील रिफ्रेश देयर. ठीक है, क्योंकि अभी जो सिचुएशन है वर्ल्ड वॉर से बहुत दूर है. चारों तरफ से पीस है. फायर फ्लाइज मतलब इट्स टॉकिंग अबाउट क्रिकेट. ओके, जुगनू जिसको कहते हैं, चारों तरफ घूमते रहते हैं. तो इतना सुंदर और इतना अट्रैक्टिव प्लेस है कि वहाँ अगर कोई चला जाए तो वहाँ से किसी को रिटर्न करने का मन नहीं करेगा. अब चार्ली तो कभी 1894 गेल्सबर्ग में गया नहीं है. वो जो भी सुना है अपने दादाजी से सुना है और उसी को वो यहाँ पर हाईलाइट कर रहे हैं. ओके, तो टू बी बैक देयर विद द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टिल 20 ईयर्स ऑफ एंड वर्ल्ड वॉर टू ओवर 40 ईयर्स इन फ्यूचर आई वॉन्टेड टू टिकट्स फॉर दैट.
तो मुझे उस गेल्सबर्ग में जाना था जहाँ से फर्स्ट वर्ल्ड वॉर करीबन 20 साल दूर पे हैं और वर्ल्ड वॉर टू करीबन 40 ईयर्स दूर है। तो मतलब इतने दूर हैं, इतने डिस्टेंस है कि मैं अपना यंग लाइफ जो है ये बहुत चैन से सुकून से मैं वहाँ गुजारा कर लूँगा, ये उसने डिसाइड कर लिया। द क्लर्क फिगर्ड द फियर, ही ग्लांस्ड एट माई फैंसी हेड बैंड बट ही फिगर्ड द फियर एंड आई हैड इनफ फॉर टू टिकट्स वन वे, बट व्हेन आई काउंटेड आउट द मनी एंड लुक्ड अप द क्लर्क वॉज स्टेयरिंग एट मी, ही नॉडेड एट द बिल्स, दैट आर्न्ट मनी मिस्टर ही सेड, एंड इफ यू आर ट्राइंग टू स्किन मी यू वोंट गेट वेरी फार, एंड ही ग्लांस्ड एट द कैश ड्रॉयर बिसाइड हिम, ऑफ कोर्स द मनी वॉज ओल्ड स्टाइल बिल्स हाफ अगेन एज बिग एज द मनी वी यूज नाउअडेज एंड डिफरेंट लुकिंग, आई टर्न्ड अवे एंड गॉट आउट फास्ट, देयर इज नथिंग नाइस अबाउट जेल इवन इन 1894। तो उसने जब क्लर्क को पैसे दिया, अब मॉडर्न वर्ल्ड का जो टाइम था 1900 के टाइम का जो करेंसी था वो डिफरेंट था और 1894 का जो करेंसी था वो डिफरेंट था साइज में, स्ट्रक्चर में, फिगर में। तो क्लर्क जब नया फिगर के करेंसी को देखा जो कि चार्ली ने दिया, क्योंकि चार्ली के पास तो मॉडर्न टाइम्स के ही करेंसीज थे, तो उसने बोला कि ये तो पैसा नहीं है, आप मुझे क्या दे रहे हो, अगर आप मुझे स्किन करना चाहते हो या आप मुझे उल्लू बनाना चाहते हो, इफ़ यू वांट टू मैनिपुलेट मी, आप बहुत दूर नहीं जा पाओगे, मतलब आपको पकड़ लिया जाएगा, यहाँ की जो पुलिस हैं वो बहुत अच्छा है, दे आर वेरी अलर्ट, तो अगर आप सोचते हो कि आप मुझे बेवकूफ़ बना के ये टिकट्स लेके चले जाओगे, इट्स नॉट पॉसिबल, डोंट ट्राई टू मेक फन ऑफ मी और स्किन विथ मी, ऑफ कोर्स द मनी वाज ओल्ड स्टाइल बिल्स हाफ अगेन एज बिग एज द मनी वी यूज नाउअडेज, डिफरेंट लुकिंग का था, देखने में सेम नहीं था, तो इसलिए चार्ली को डर लग गया, उसने कहा कि चलो यहाँ से भाग जाते हैं, क्योंकि अगर ये लोग मुझे पकड़ लेते हैं, क्योंकि ऑलरेडी चार्ली अजीब सा ड्रेस पहना हुआ था, उसका जो ड्रेस था वो किसी से मैच नहीं कर रहा था, उसके ऊपर जो पैसा दिया था वो भी मैच नहीं कर रहा था, वो भी अलग था, तो अगर उसे जेल में डाल दिया जाए तो जेल में उसे वो सुकून नहीं मिलेगा, वो पीस नहीं मिलेगा, क्योंकि जेल हमेशा ही ख़राब होते हैं, वो 1894 का हो या 1998 का हो या 1950 का हो, तो इसीलिए वो जेल में जाना नहीं चाहता था, इसलिए वो वहाँ से भाग गया, एंड दैट वॉज दैट, और वो भाग के सेकेंड लेवल फर्स्ट लेवल पे आ गया, मतलब वो रियलिटी पे आ गया, वहाँ से भाग के वहाँ वो रहना नहीं चाहता था, क्योंकि वहाँ उसको रहना उसको सेफ नहीं लगा। सो दैट वॉज दैट, आई लेव्ड द सेम वे आई केम आई सपोज, नेक्स्ट डे ड्यूरिंग लंच आवर आई ड्रीव $300 आउट ऑफ द बैंक नियरली ऑल वी हैड एंड वी बॉट ओल्ड करेंसी दैट रियली वरीड माई साइकेट्रिक फ्रेंड। जब मैं ये सब कह रहा था, ब्रैकेट में जो दिया है एक्चुअली वो उसका एक्सप्रेशन है, उसके फ्रेंड का एक्सप्रेशन है, ठीक है। तो एक्चुअली क्या किया चार्ली, नेक्स्ट डे लंच टाइम में वो बैंक गया और अपना जो पूरा प्रॉपर्टी था, उसका जो प्रॉपर्टी था $300, उसको उसने ओल्ड करेंसी में कन्वर्ट किया, क्योंकि उसको लगा कि जब तक उसको ओल्ड करेंसी में कन्वर्ट नहीं करेगा तो वो वहाँ का टिकट नहीं खरीद पाएगा गेल्सबर्ग का थर्ड लेवल पे। तो इसीलिए उसने अपना पूरा जो प्रॉपर्टी था उसने वो क्या किया, कन्वर्ट कर दिया ओल्ड करेंसी पे। यू कैन बाय ओल्ड मनी एट ऑलमोस्ट एवरी कॉइन डीलर्स, तो हर बैंक के पास आपको कॉइन डीलर्स मिलेंगे, जो कॉइन्स पैसे लेके बैठते हैं वो आपको ओल्ड करेंसी पैसा दे देगा, लेकिन उसके लिए आपको एक प्रीमियम देना पड़ेगा। प्रीमियम मतलब फॉर एग्जांपल अगर आपको 20 रुपये का जो पैसा है अगर आपको ओल्ड करेंसी में लेना पड़े तो वो आपको शायद 12 रुपये देंगे या कि 10 रुपये देंगे, और बाकी का जो पैसा है वो अपना प्रॉफिट करेगा उससे। तो दिस इज़ कॉल्ड अ प्रीमियम, यू हैव टू पे अ प्रीमियम फॉर दैट। माई $300 बॉट लेस देन 200 इन ओल्ड स्टाइल बिल्स, तो उसने $300 जब कन्वर्ट किया उसे $200 ही ओल्ड स्टाइल्स के मिले, बट आई डिडेंट केयर, एग्स वेयर 13 सेंट्स अ डजन इन 1894। तो बोला कि मैंने केयर नहीं किया क्योंकि 1894 में चीज़ें बहुत सस्ती थी, अंडे का दाम भी जो था वो 13 सेंट का था, ठीक है, मतलब इट इज़ लेस देन अ डॉलर,
बहुत ही कम पैसे का था, तो अगर मुझे $200 मिल भी जाते हैं तो वो भी बहुत ज़्यादा है मेरे लिए। बट आई नेवर अगेन फाउंड द ग्रैंड सेंट्रल, नेवर फाउंड द कॉरिडोर दैट लीड्स टू द थर्ड लेवल एट ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन, ऑल दो आई हैव ट्राइड ऑफन इनफ। तो उसके बाद वो ढूंढता रहा लेकिन उसे थर्ड लेवल नहीं मिला। ही नेवर फाउंड थर्ड लेवल, क्योंकि उसे नया वो स्टेयर ना कि वो स्टेयर मिला, ना वो टनल मिली। एज वी ऑल नो कि आप एक जैसा इमेजिनेशन बार बार नहीं कर सकते, लेकिन चार्ली तो ये बिलीव नहीं कर रहा, उसके लिए वो रियलिटी था, वो सोचा कि वो रियलिटी में था। तो जब उसने ये बात लुइसा से शेयर किया, देखो लुइसा कैसे शेयर कर उसको एक्सप्रेस करती है, रिएक्ट करती है। लुइसा वॉज प्रेटी वरीड व्हेन आई टोल्ड हर ऑल दिस एंड आफ्टर अ व्हाइल आई स्टॉप्ड, आई वेंट बैक टू माई स्टैंड्स। सो लुइसा भी बहुत वरी हुई और उसने कहा कि आप इसके बाद आप थर्ड लेवल नहीं ढूंढोगे। तो मैंने झगड़ा करना पसंद नहीं किया, मैंने लुइसा के साथ कोई झगड़ा नहीं किया, कोई आर्ग्यूमेंट नहीं किया, और मैं स्टैम्प्स कलेक्शन पे चला गया। जैसे मैं आप सब जानते हैं कि स्टैम्प कलेक्शन जब वो करता है तो वो अपने आप को थोड़ा स्ट्रेस फ्री फील करता है, तो वो स्टैम्प कलेक्शन पे चला गया। बट नाउ वी आर बोथ लुकिंग एवरी वीकेंड, लेकिन वो कह रहा है कि लेकिन अब हम एक साथ ढूंढते हैं, बिकॉज नाउ वी हैव प्रूव दैट थर्ड लेवल इज स्टिल देयर, क्योंकि हमें एक प्रूव मिल चुका है। इसलिए मेरी वाइफ लुइसा भी जो है उसे सपोर्ट करती हैं। अब क्या हो गया जिसके वजह से लुइसा उसको सपोर्ट करती हैं? पहले लुइसा तो कह रही थी कि आपको नहीं देखना है, आप थर्ड लेवल नहीं देखोगे, ये सब पागलपन है, इलॉजिकल चीज़ें हैं। लेकिन अब लुइसा मेरा साथ देने लगी हैं। नाउ व्हाट इज़ द रीज़न बिहाइंड दैट? बिकॉज माई फ्रेंड सैम वेनर डिजअपियर्ड, नोबडी न्यू वेयर। अचानक से उसका जो दोस्त था सैम वेनर वो गायब हो चुका है, किसी को नहीं पता कि वो कहाँ चला गया। बट आई सॉर्ट ऑफ सस्पेक्टेड बिकॉज सैम्स अ सिटी बॉय एंड आई यूज टू टेल हिम अबाउट गेल्सबर्ग, आई वेंट टू स्कूल देयर एंड ही ऑलवेज सेड ही लाइक द साउंड ऑफ द प्लेस एंड दैट्स वेयर ही इज ऑल राइट इन 1894। सो चार्ली इज वेरी वेरी मच श्योर दैट सैम हिज फ्रेंड हिज साइकियाट्रिक फ्रेंड हैज disappeared because he has went to third level Grand Central Station from where he got the way to 1894, because Sam is a city boy, वो city में रहता था, उसने कभी town या village का आनंद नहीं उठाया था, उसको बहुत मतलब interest था village life को feel करने का, observe करने का। और वो जब मैं उसे गेल्सबर्ग के बारे में बोलता रहता था तो सैम बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेता था, वो बहुत उसको ध्यान से सुनता था। तो शायद इसीलिए उसने किसी को बिना बताए वो थर्ड लेवल को क्रॉस करके गेल्सबर्ग 1894 में चला गया है। बिकॉज वन नाइट फसिंग माई स्टैम्प कलेक्शन आई फाउंड, वेल डू यू नो व्हाट द फर्स्ट डे कवर इज? तो वो बोल रहा है, कुछ बोल रहा था चार्ली, बोलते बोलते वो रुक जाता है कि मैं एक दिन अपना जब स्टैम्प कलेक्शन में बिजी था, इन्वॉल्व था, तब मैंने एक फर्स्ट डे कवर मुझे मिला ना। व्हाट इज़ अ फर्स्ट डे कवर, ये आपको जानना है बच्चों। इट इज़ ऑफन आस्क्ड इन द बोर्ड एग्जाम्स दैट व्हाट डू यू मीन बाय फर्स्ट डे कवर। फर्स्ट डे कवर एक्चुअली वो होता है, मैं आपको हिंदी में अच्छे से समझा दूँ, आप समझ लो, कि जो स्टैम्प फ्रीकर्स होते हैं, मतलब जो स्टैम्प कलेक्शन के लिए पागल होते हैं, स्टैम्प फ्रीकर्स जो होते हैं, उनके दिमाग में एक चीज़ रहता है कि उसे हमेशा जो न्यू स्टैम्प जब इस्टेब्लिश होता है पोस्ट ऑफिस में या बैंक में, जब न्यू स्टैम्प आते हैं, तब वो उस स्टैम्प को वो लेते हैं, यूज़ टू परचेज इट, पहले नए स्टैम्प को लेते हैं, लेने के बाद उसको एक वाइट एनवलप में, खाली एनवलप में, वाइट एंड एम्प्टी एनवलप में उस स्टैम्प को लगा देते हैं, पेस्ट कर देते हैं और उसको अपने ही एड्रेस देके उसको सेंड कर देते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि जो स्टैम्प फ्रीकर्स होते हैं, मतलब जो स्टैम्प के लिए पागल होते हैं, जो कलेक्टर्स स्टैम्प कलेक्टिंग जिसका हॉबीज़ होता है, वो जब भी कोई नया स्टैम्प निकलता है वो स्टैम्प को ख़रीदते हैं, ख़रीदने के बाद उसको एक एम्प्टी वाइट एनवलप में उसको पेस्ट करके पोस्ट करते हैं। अब वो पोस्ट क्यों करते हैं? क्योंकि जब वो पोस्ट ऑफिस में उसको दे देंगे
तो पोस्ट ऑफिस वाले उसमें एक स्टैम्प लगा देंगे, उसमें सील लगाएंगे, उस सील में डेट भी मेंशन रहेगा कि किस दिन वो जो स्टैम्प था वो एस्टैब्लिश हुआ या उस दिन उसका इनॉग्रेट हुआ। तो इससे उसको उस स्टैम्प के बारे में पूरा डिटेल्स भी मिल जाएगा और वो उसके घर में भी आ जाएगा, क्योंकि वो अपने घर का ही एड्रेस देते हैं। तो इस कवर को फर्स्ट डे कवर कहते हैं, क्योंकि उस कवर में, उस एनवलप में जो स्टैम्प रहता है वो बिल्कुल नया रहता है और वो उसी दिन इनॉग्रेट होता है। सो सी, यू हैव टू अंडरलाइन दिस दैट व्हाट इज़ अ फर्स्ट डे कवर। व्हेन अ न्यू स्टैम्प इज इशूड, स्टैम्प कलेक्टर्स बाय सम एंड यूज देम टू मेल एनवलप्स टू देमसेल्व्स, वो अपने आप को मेल करते हैं, भेजते हैं ऑन द वेरी फर्स्ट डे ऑफ सेल एंड द पोस्ट मार्क्स प्रूव द डेट। तो पोस्ट मार्क मतलब जो स्टैम्प लगाएंगे पोस्ट ऑफिस वाले, तो उसमें डेट भी मेंशन हो जाता है। तो द एनवलप इज कॉल्ड अ फर्स्ट डे कवर। डे आर नेवर ओपेंड, उस फर्स्ट डे कवर को कभी ओपन नहीं किया जाता, क्योंकि जो भेजता है उसको पता है कि एनवलप के अंदर कुछ नहीं है। दे आर नेवर ओपेंड, यू जस्ट पुट ब्लैंक पेपर इन द एनवलप। अगर आप कुछ देना चाहते हो तो उसके अंदर सादा कागज, मतलब कोड़ा कागज या ब्लैक पेपर उसमें आप दे सकते हो। टू मेक पीपल अंडरस्टैंड दैट इट इज़ अ नॉर्मल लेटर, इट इज़ नॉट समथिंग दैट यू आर मिसिंग। ओके, सो दैट नाइट एमंग माई ओल्डेस्ट फर्स्ट डे कवर आई फाउंड वन डैट शुडंट हैव बीन देयर। मुझे एक ऐसा नया फर्स्ट डे कवर मिला जो कि वहाँ होना नहीं चाहिए था, क्योंकि इतने दिन से मैं स्टैम्प कलेक्शन कर रहा हूँ, मैं स्टैम्प्स को देखता आ रहा हूँ, लेकिन उसमें मुझे वो स्टैम्प कभी नहीं मिला। आज मुझे एक नया कवर मिला, ठीक है, तो उसमें क्या होता है चलिए देखते हैं। आई फाउंड वन दैट शुडंट हैव बीन देयर बट देयर इट वॉज, इट वॉज देयर बिकॉज समवन हैड मेल्ड इट टू माई ग्रैंड फादर एट हिज होम इन गेल्सबर्ग। दैट्स वॉट द एड्रेस ऑन द एनवलप सेड। तो उस एनवलप में जो एड्रेस था वो मेरे दादाजी जी का एड्रेस में था। तो क्या हुआ, उस इंसान ने मेरे दादाजी को भेजा, तो जब दादाजी को भेजा वो एनवलप, तो ऑटोमेटिकली प्रेजेंट में मुझे वो मिल गया, क्योंकि दादाजी के पास जो स्टैम्प कलेक्शन था, जो फर्स्ट डे कवर था, वही मेरे पास है, वही सैम के पास है। तो सैम को वही कवर मिला, फर्स्ट डे कवर मिल गया, जो कि उसके दादाजी को रिसेंट टाइम्स में भेजा गया। तो कोई है जो टाइम ट्रेवल करके 1894 चला गया है, उसने एक फर्स्ट डे कवर लेटर एनवलप भेजा है दादाजी को, दादाजी ने उसने अपने स्टैम्प कलेक्शन पे रख दिया है, और उस वही स्टैम्प अब प्रेजेंट में चार्ली को मिल गया है, ठीक है। तो हियर इट वॉज एक्सप्लेन्ड, अब उसका डिस्क्रिप्शन है कि वो कवर कैसा दिखता था। उसमें पोस्टर था प्रेसिडेंट गार्डफील्ड का, उस स्टैम्प का जो प्राइस था वो था 6 सेंट, वो डल ब्राउन कलर का था, ठीक है। लेकिन उस फर्स्ट डे कवर के अंदर जो पेपर था वो ब्लैंक नहीं था। जनरली क्या होता है, फर्स्ट डे कवर पे पेपर ब्लैंक रखा जाता है अंदर, लेकिन वो फर्स्ट डे कवर के साथ साथ एक इंडिकेशन भी था, एक लेटर था जो कि चार्ली को कोई भेज रहा था, और वो चार्ली को 1894 में भेजा। तो एक्चुअली वो तो चार्ली को डायरेक्ट नहीं भेज सकता, क्योंकि चार्ली प्रेजेंट टाइम पे डील कर रहा है, वो प्रेजेंट लाइफ में है, वो 20th century में है, जब ये लिखा गया 1994 में वो है, तो इट इज़ नॉट पॉसिबल टू सेंड। तो इसने क्या किया, इसने अपने दिमाग का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया, इसने वो लेटर ग्रैंडफादर के एड्रेस में भेजा, ताकि ग्रैंडफादर के ज़रिए वही लेटर चार्ली को मिल जाए, ठीक है। तो ये ऐसे ही यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है। अब उसमें लिखा क्या है देखो, चार्ली आई गॉट टू विशिंग यू दैट यू वेर राइट, देन आई गॉट टू बिलीविंग यू आर राइट। पहले वो बोल रहा है कि मुझे उम्मीद है कि तुम खुश हो, सही हो, ठीक है, महफूज हो, और ये भी मैं तुमको बताऊं कि तुम्हारी जो बिलीफ थी वो भी सही थी, ये सही था। एंड चार्ली इट्स ट्रू, आई फाउंड द थर्ड लेवल, आई हैव बीन हियर 2 वीक्स एंड राइट नाउ डाउन द स्ट्रीट एट द डेलीज समवन इज प्लेइंग अ पियानो एंड दे आर ऑफ आउट ऑन द फ्रंट पोर्च सिंगिंग सीइंग नेली होम। तो वो बोल रहा है कि चार्ली
मैं थर्ड लेवल पे आ चुका हूँ, सही थे तुम कि थर्ड लेवल मिलता है, और अभी मैं कहाँ हूँ, मैं डॉलीज लेन में हूँ जहाँ पर कोई पियानो बजा रहा है, ठीक है, कुछ लोग हैं जो सीन नेली होम जो कि एक गाना है वो गाना गा रहे हैं, चारों तरफ की एनवायरनमेंट बहुत सुंदर हैं। तो ये सब वो थोड़ा मतलब दोस्त होते हैं ना, एक दूसरे दोस्त को थोड़ा जेलस फील कराते हैं, तो ऐसा ही लिखा गया है ताकि चार्ली और ज़्यादा टेम्पटेड हो जाए और उसको और ज़्यादा उसमें इनकरेजमेंट आ जाए कि वो थर्ड लेवल को ढूंढे। तो फॉर दैट रीज़न ही इज़ डिसाइडेड दैट टू राइट अ लेटर टू डिस्कस द कंडीशन वेयर ही इज़। So they are all out of the front porch singing Lely's home and I am afraid and I am invited over for a lemonade. Lemonade क्या होता है? सिकंजी होता है, ठीक है, लेमन से बना हुआ लेमोनेड सिकंजी को कहते हैं, जो शरबत होता है या सिकंजी होता है उसके लिए उसको बुलाया गया है और गाना सुनने के लिए भी बुलाया गया है, he has been invited. तो वो बहुत खुश है और वो खुशी के ज़रिए वो चार्ली को भी टेम्प्ट कर रहा है कि भाई तू भी आ जा मेरे थर्ड लेवल पे, यहाँ पर हम लोग बहुत खुश है, यहाँ पर चारों तरफ हरियाली है, लोग पियानो बजा रहे हैं, ठीक है, गाना गा रहे हैं जो कि तू बोलता था, तुझे यही चाहिए था ना, यही थर्ड लेवल तुझे चाहिए था। तो आपको पता होगा कि आपको अगर आपका जो टेम्पटेशन है वो अगर उसको इग्नाइट कर दिया जाए तो आप भी तरफ ज़्यादा इंकरेजमेंट आपको मिल जाएगा, मोटिवेशन मिल जाएगा। तो इसीलिए वो और उसकी जो वाइफ है दोनों मिलके ढूंढने लगे हैं थर्ड लेवल को ताकि उन्हें मिल जाएं। एंड आई एम इनवाइटेड ओवर फॉर अ लेमोनेड, कम ऑन बैक चार्ली एंड लुइसा, कीप लुकिंग टिल यू फाइंड द थर्ड लेवल, इट्स वर्थ इट बिलीव मी। तो वो बोल रहा है कि तुम्हें ज़रूर थर्ड लेवल मिल जाएगा, तुम थोड़ा ढूंढो, प्रयास करो, कोशिश करो, यू डेफिनेटली गेट द थर्ड लेवल। द नोट इज साइंड सैम, तो उसमें नोट में क्या था, सैम लिखा हुआ था। एट द स्टैम्प एंड कॉइन स्टोर आई गो, आई फाउंड दैट सैम बॉट $800 वर्थ ऑफ ओल्ड करेंसी, ओल्ड स्टाइल करेंसी डैट ऑट टू सेट हिम नाइस लिटिल हे फीड एंड ग्रेन बिजनेस, ही ऑलवेज सेड दैट दैट्स व्हाट ही रियली विश्ड ही कुड गो एंड ही सर्टेनली कांट गो बैक टू हिज ओल्ड बिजनेस Not in Galesburg, Illinois in 1894. His old business? Why? Sam was my psychiatrist. Last में उसने expose किया कि Sam क्या कौन था, उसका psychiatric friend था। तो उसने पता किया, उसको उसने थोड़ा inquiry किया तो उसे पता चला कि वो coin dealer के पास गया था Sam, और वहाँ जाके उसने $800 को old currencies में convert किया और इसी वजह से वहाँ वो हे फीड एंड ग्रेन बिजनेस कर रहा है। हे फीड एंड ग्रेन बिजनेस मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है इन द प्रीवियस वीडियोस। तो वहाँ जाके वो बिजनेस खोल के रखा है, अपना जो क्लिनिक था उसने बंद कर दिया, उसको इंटरेस्ट मिल गया थर्ड लेवल पे। और जो सैम था वो मेरा, मैं बता दूँ आपको कि वो मेरा साइकियाट्रिक फ्रेंड ही था जिसको मैंने ये कहानी सुनाई थी थर्ड लेवल की। तो फ्रॉम हियर द चैप्टर एंड्स, चैप्टर देखो इसमें कोई एंडिंग नहीं है, यू नॉट गेटिंग The ending has been given, not given in order to make you feel that you have to take it, you have to analyze and you have to understand that what is here is talking about what is talking about, is third level exist, ek proof mil chuka hai, to answer hoga no, the third level doesn't exist, it is not a real platform where you can escape and you can go and enjoy. Actually, there is a twist in the tale. The tale is that both Sam Weiner and Luisa, these are the fictitious character. ये imaginary character है. Sam ने इसे, इसको Charlie ने खुद create किया है, Sam Weiner और उसकी wife Charlie. ये इसका analysis part है, क्योंकि ये लोग exist करते ही नहीं हैं. पूरे story में Charlie ये प्रूफ करने में जुटा हुआ है, वो सबको यही वेरीफाई करना चाहता है, प्रूफ करना चाहता है कि थर्ड लेवल एग्जिस्ट करता है, और उसको प्रूफ करने के लिए उसने सैम वेनर और लुइसा जैसे फिक्टिशियस कैरेक्टर का इस्तेमाल किया। एक्चुअली ये लोग कैरेक्टर एग्जिस्ट करते ही नहीं हैं,
और जो भी कुछ यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया ये सब फिक्टिशियस है, इमेजिनरी है, इसका रियलिटी से कोई संबंध नहीं है, बस ये एक पागलपन बोल सकते हो अगर इट इज़ अ टेम्पररी रिफ्यूज और इनसिक्योरिटी ऑफ चार्ली दैट मेड हिम क्रिएट दिस टाइप ऑफ स्टोरी वेयर ही इज वेरी डेस्परेट टू प्रूव दैट थर्ड लेवल एग्जिस्ट एंड यू कैन टेक अ रिफ्यूज फ्रॉम रियलिटी फ्रॉम द थर्ड लेवल. सो इन द कंप्लीट स्टोरी ही कीप्स ऑन गिविंग प्रॉपर आर्ग्यूमेंट एंड लॉजिक टू प्रूव द रीडर दैट थर्ड लेवल एग्जिस्ट बट इन रियलिटी वी ऑल नो दैट यू कैन नॉट लीड योर लाइफ इन इमेजिनेशन इन बिल्डिंग कैसल्स इन द एयर. ओके सो दिस इज नॉट पॉसिबल. सो वट एवर द कैरेक्टर ही हैज मेंशनड हियर इज नथिंग बट अ फिक्टिशियस. दे आर फिक्टिशियस, दे आर इमेजिनरी लाइक द थर्ड लेवल. द स्टोरी इज फिक्टिशियस एज वेल एज द कैरेक्टर्स आर ऑल्सो fictitious. Only the reality you can find is Charlie. Charlie is actually telling the readers that if you want to escape, that you have to escape from reality, the only way is the third level. But there lies the moral of the story, children, that you never escape from reality. The best challenge in your life is to face those realities. आपको लाइफ में आपके जितने भी चैलेंजेस है उसको फेस करना चाहिए और उसको वहीं पे आपको जीतना चाहिए. यू हैव टू हैव अ पॉजिटिव आउटलुक, पॉजिटिव मेंटेलिटी टू डील विथ एनी काइंड ऑफ एडवर्स एंड नेगेटिव सिचुएशंस. दैट इज व्हाट द मोरल इज अबाउट ऑफ दिस स्टोरी द थर्ड लेवल, दैट नेवर गिव अप इन लाइफ. इफ यू हैव टू फाइंड पीस, इफ यू हैव टू फाइंड कॉन्टेनमेंट, if you want to live happy life, you have to face the challenges. You should not be an escapist. आप अगर चार्ली की तरह escapist हो जाओ तो सबको आप प्रूव करते रहोगे और उसमें आप अपना टाइम वेस्ट करोगे. चार्ली ने अपना जितना टाइम वेस्ट किया सबको ये दिखाने के लिए कि थर्ड लेवल एग्जिस्ट करता है, इसमें अगर वो अपने अंदर थोड़ा पॉजिटिविटी लाता, ऑप्टिमिज्म लाता, स्ट्रेंथ लाता, ताकि वो थर्ड लेवल के इस बैरियर को तोड़ के लोगों को दिखा सके कि लाइफ में अगर आप फाइट करते हो तो आप किसी भी चीज़ से निकल सकते हो, आप अपनी खुशी खुद बना सकते हो. लेकिन चार्ली ने ऐसा नहीं किया. दैट इज़ वन ऑफ द डिमेरिट ऑफ द कैरेक्टर ऑफ चार्ली. आई एम टॉकिंग द एनालिटिकल पार्ट चिल्ड्रन, बिकॉज इन रियलिटी यू ऑल हैव टू फाइट, यू हैव टू फेस चैलेंजेस. यू ऑल आर द बोर्ड एस्पीरियंस, यू हैव टू अपीयर फॉर द बोर्ड एग्जाम्स. For that you need to have a positive outlook, positive strategies, positive planning and facing challenges. अगर आप भी escape करने लगे तो आपको कोई marks लेके नहीं देगा, कोई लाके नहीं देगा. So that is the reality, that is the objective of this chapter, that never try to escape from reality. In reality there are a lot of happiness. That is not of natural things are there, but you have to find a way by dealing with it, by getting challenges, by facing challenges. You jitna challenges ko face karoge, usko haraoge, utna hi aapko life ka spice milega, aap utna happy reh paoge. So this is the explanation, children. Hope you have understood. If you have any doubt, you can ask me in the comment or in my WhatsApp. Thank you.